बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट आसंता 5 दिन विभिन्न जिले में प्रबल वर्षा सहित कोहड़िया पाग नहीं सतर्क सूचना जारी कला पाणीपाग विभाग जानिबा केउ सब जिला कौन रही डिटेल्स इनफॉरमेशन तेबे ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पाउछंती आपनकर सांग साथी मानक वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजे रखतांतु तेज बंगोपसागर बात्या फेंगाल जहाँकि फेंगाल पर ओडिशा पाणीपाग परिवर्तन आसी गत सप्ताह ठारू राज्यर विभिन्न जिले में वर्षा होता बेले किछि जिले में काउलिया पाग देखा मिली विभिन्न जिले में तापमात्रा ह्रास पाइता बेले आगामी 5 दिन पाणीपाग नहीं एभली पूर्वानुमान करिछि भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग केन्द्र तेज भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर सोशल मीडिया एक्स जरिए आज आसंता 10 तारिख पर्यंत राज्य में केमिति रहिबो पाग से नहीं सूचना प्रदान कर तेज गत किछि दिन धरी राज्यर विभिन्न जिले में वर्षा सहित कोहला पाग जारी होइछि भुवनेश्वर पाणीपाग केन्द्र पक्षर कर पूर्वानुमान अनुसार राज्य में आसंता 9 तारिख जहाँकि सोमवार पर्यंत विभिन्न जिले में वर्षा हो पारे सेहिपरि आज और आसंता काली किछि जिले में गोटे दुईटी स्थान में हल्का मध्यम धरण वर्षा नहीं संभावना रही सेपटे 8 और 9 तारिख में चिन्हित जिलागुड़िक गोटे दुईटी स्थान में हल्का मध्यम धरण वर्षा होवर संभावना रही अन्य पक्षर 6, 7 और 10 तारिख में पाग प्रायतः शुखला रही पारे एपटे पुणी 2 दिन पर फेर शीत पुणी 2 दिन पर राज्य को फेर शीत 2 ରୁ 4 डिग्री पारद कम विशेषकर पहाड़िया अंचल अधिक शीत बोली पूर्वानुमान कर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र बर्तमान राज्य उपर कौन पाणीपागर प्रभाव नथिबा बेले आगामी 24 घंटे गजपति कंधमाल कलाहांडी रायगड़ा कोरापुट मालकानगिरी काली गजपति रायगड़ा मालकानगिरी जिले में गोटे दुईटी स्थान में हल्का वर्षा होवर संभावना रही 7 ରୁ 9 तारिख में राज्य में पाग शुखला सहित तापमात्रा कम।